प्यारे बच्चों, एक तो साउंड का प्रॉब्लम है। क्वेश्चन जरा सुन लीजिए। ए साउंड ट्रेवल्स 336 मीटर पर सेकेंड। एक आवाज जा रहा है जिसका स्पीड है 336 मीटर प्रति सेकेंड में। इफ इट्स वेव लेंथ इज 1.8 सेंटीमीटर और इसकी वेव लेंथ है 1.8 सेंटीमीटर, देन व्हाट इज द फ्रीक्वेंसी ऑफ द वेव। तब इसका फ्रीक्वेंसी कितना होगा? तो हम लोग क्या जानते हैं, फ्रीक्वेंसी इज इक्वल टू कैपिटल V इक्वल टू स्मॉल v बाई लैम्डा। तो मैंने यहाँ लिख दिए कि स्पीड इज इक्वल टू स्मॉल v इक्वल टू 336 मीटर पर सेकेंड, वेव लेंथ लैम्डा इक्वल टू 1.8 सेंटीमीटर इक्वल टू 1.8 into 10 to the power minus 2 मीटर। तो इसके बाद मैंने उसको किए हैं, उसमें हमारा क्या हुआ 18,666.67, दैट इज नियरेस्ट टू 19 किलोहर्ट्ज approx. It is one answer and it is in between 20 to 20 kilohertz, 20 hertz. तो frequency is less than 20 kilohertz, so it will be audible. ये आपका क्वेश्चन में पूछा गया, ये सुना ही सकते हैं नहीं। तो range of audible is 20 hertz to 20 kilohertz. तो this is the answer. प्यारे बच्चों, आपको यदि अच्छा लगे अब अपना दोस्त में जरूर शेयर कीजिएगा। जिन्होंने अभी तक भी कमेंट नहीं किए वो कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much for watching this video.